नमस्कार। जैन आवाज में आपका स्वागत है। वार्ड क्रमांक 221 में विकास और जनसेवा का नया संकल्प सामने आया है। वार्ड 221 के लिए पृथ्वी जैन ने विकास, पारदर्शिता और जनहित को अपनी प्राथमिक पहचान बताते हुए कहा है, आपका वार्ड, आपकी आवाज, विकास ही होगी हमारी पहचान। और जिसो के संस्थापक चेयरमैन श्री सुरेश पूनमिया के नेतृत्व में जिसो टीम ने पृथ्वी जैन से सदिच्छा मुलाकात की और उनके प्रयासों के लिए शुभकामनाएं प्रेषित की। इस दौरान समाज हित, विकास और सहयोग को लेकर सकारात्मक संवाद हुआ। आइए सुनते हैं पृथ्वी जैन ने क्या कहा। मुंबई जैन पत्रकार संघ और जिशो जैन इंटरनेशनल सुरेश भाई आपको मिलने को आए हैं। आपको जैन होने के लिए हम आपके पास आए हैं। आपको यही पूछने का है कि आपकी टिकट ए एरिया में से दिया है जो 221 का वार्ड में से आपको टिकट मिला है। आपके सामने बहुत लोग थे और आपको चुना पार्टी ने, तो उसकी वजह क्या है? इतने सालों से मैं जनता के बीच में रहा, लोगों के बीच में रहा, लोगों का काम किया। कोविड से लेके 5 साल तक तो कंटिन्यू मैंने अपना काम करते ही रहा हूं। और कोविड के अंदर सबसे बड़ा काम मैंने ये किया था, कोविड सेंटर खोला था, कोरोना सेंटर, हॉस्पिटल खोले थे। और मैंने यहाँ पे कम से कम 2000 मशीनें सैनिटाइजर की पूरे एरिया के अंदर बांटी थी, बरोबर। और कंटिन्यू 1 महीने तक हम लोगों ने 5 से 6 हजार लोगों को खाना दिया। यहाँ से प्रवासियों को भेजा जो प्रॉब्लम में यहाँ फंस गए थे कोविड के टाइम पे, लॉकडाउन में। तभी राजस्थान, यूपी, बिहार, पश्चिम बंगाल सब जगह भेजा। पार्टी ने काफी सारा काम देखा, लोगों ने देखा, लोगों ने जाके पार्टी को बोला कि ये आदमी कैंडिडेट सही है, आप इसको दो, हम उसके साथ रहेंगे। इसलिए पार्टी ने मुझे टिकट दिया। अच्छा साहब, आप कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार हो और आप चुन के आएंगे तो पब्लिक की क्या सेवा करेंगे आप? सबसे पहला तो आपका विजन क्या है? आप जो बता रहे एकदम सही है। सबसे पहला तो अपना विजन है यहाँ एक हॉस्पिटल्स, यानी कि ऐसा हॉस्पिटल हाईटेक बनाना है, क्योंकि बीएमसी के हॉस्पिटल में लोगों को ऐसा लगता है कि वहाँ कुछ सेवा वगैरह होगी नहीं, इलाज सही नहीं। हॉस्पिटल में डॉक्टर सब अच्छे होते हैं, खाली वहाँ थोड़ी सफाई की है। तो हम उसको इतना हाईटेक बनाएंगे कि लोग वहाँ पे हॉस्पिटल में जाने से डरे नहीं। दूसरा, बीएमसी की स्कूल, आज की डेट में हम प्राइवेट स्कूल में एडमिशन कराने जाते हैं तो 5, 10, 20 लाख रुपए डोनेशन का देना पड़ता है, जो कोई साधारण परिवार दे नहीं सकता है। तो हम बीएमसी की स्कूल, बीएमसी के माध्यम से अच्छी हाईटेक स्कूल बनावे, जहां अपने लोग जाके वहां पढ़ाई करें, स्टडी करें और अच्छे एजुकेशन पाए। तीसरा, यहाँ प्रॉब्लम है ट्रैफिक की। तो ट्रैफिक की समस्या को सुलझाने के लिए यहाँ के जो भी वार्ड ऑफिसर्स वगैरह रहेंगे उनके साथ बैठ के और पुलिस डिपार्टमेंट के साथ में जितना जल्दी हो उसको सकरी गलियों से लेके उसको बड़ा करना, कैसे करना, उसके लिए हम पूरा मैप बनाएंगे। चौथी समस्या सबसे बड़ी है वो पानी की। पानी के लिए कम से कम यहाँ पे बड़ी टावर्स और छोटी बिल्डिंग जहाँ पानी पहुंचता नहीं है, तो उसको कैसे पाइपलाइन से बरोबर दिया जाए, और उसके लिए हम बीएमसी के साथ में बैठ के वो कार्य करेंगे। अच्छा, और एक प्रश्न है कि बीएमसी में पब्लिक ऐसी बोलती है सब बम्बई की कि भ्रष्टाचार ज्यादा होता है, तो आप तो जैन हो, व्यापारी हो, तो आप भ्रष्टाचार रोकने के लिए क्या करेंगे? आपका एकदम सही प्रश्न है कि जो भी बोलता है कि बीएमसी में जाता है तो वो भ्रष्टाचार, पर मैं आपको एक वचन भी देता हूँ कि मेरे यहाँ 221 में करप्शन होगा नहीं, काम होगा, और काम पे बलबूते में यहाँ खड़ा रहूंगा। और जो भी भ्रष्टाचार करेगा उसका साथ में नहीं दूंगा, उसके अगेंस्ट में ही रहूंगा हमेशा। यहाँ पे आप सोचिए कि बॉम्बे, ये जो मुंबई है, यहाँ पे पूरे इंडिया का तो हब है बिजनेस का। जैसे जवेरी बाजार है, मेटल बाजार है, कपड़ा बाजार है, दागिना बाजार है, सब बड़ी बड़ी बाजार यहाँ पे। तो जो उसके लिए हाईटेक काम किया जाए, अच्छा सा अच्छा काम किया जाए, जो भी भ्रष्टाचारी है उसका साथ न देके उसको अलग से साइड किया जाए और अच्छा वातावरण यहाँ बनाया जाए। लास्ट में आपको एक प्रश्न पूछता हूँ, आप ये वार्ड को और समाज को आपका क्या संदेश है? मेरा एक ही कहना है कि जिस समाज से आता हूं मैं, वहां पे हमको सिखाया जाता है मानव सेवा और जीव सेवा। और सबसे बड़ा चीज है कि कोई भी काम करो तो वो अच्छे से करो, कि जैसा आप करोगे वही आप पाओगे। तो मेरा यही है कि कहने का मतलब मैं लोगों के साथ मिलकर अच्छे व्यवहार से यहाँ काम करूंगा और लोगों को बोलता हूँ कि कम से कम इसमें सब जुड़े। ये बीएमसी के चुनाव में आप जुड़ते हो, लोगों की समस्या को हल करते हो,
आज अगर हम इससे जुड़ेंगे नहीं तो लोगों की समस्या अपन सुलझा नहीं पाएंगे। हमारा कोई ना कोई, जैसे समाज के हो, हर समाज से कोई ना कोई अपना प्रतिनिधि वहां करे और लोगों की समस्या को सुलझाए। पृथ्वीराज जी भाई, आप थोड़ा टाइम निकाला और जीशो और मुंबई जैन पत्रकार संघ को आपने समय निकाल के ये सारी बातें बताई, ये बदल आपका खूब खूब अभिनंदन, धन्यवाद। आप यहाँ आए, आपने अपना टाइम मुझे दिया, उसके लिए मैं आपका आभारी हूँ और ऋणी रहूंगा। और आपका कोई भी कार्य रहेगा, किसी का भी कोई भी रहेगा, तो मैं उसके लिए काम करने के लिए समक्ष हूँ। धन्यवाद। जैन जागरूकता से संबंधित अपना वीडियो जैन आवाज में अपलोड कराने हेतु अभी 9833334441 नंबर पर व्हाट्सएप करिए।